हेलो बंधुरा, मैं हूँ रविंद्र धारा, कलकत्ता इंडिया से। आज दिखाऊंगा Hyundai एक्सेंट का स्टीयरिंग कैसे फिटिंग होता है। हर बार की तरह इस बार भी अभी भी पहले ये बढ़िया से अंदर का ग्रीस सफा कीजिएगा। हर गाड़ी का जो भी गाड़ी का हो, अंदर का बढ़िया से ग्रीस सफा कर लीजिएगा और देख लीजिएगा अंदर का बियरिंग कैसा है। ऐसे करके इसको बस से घुमा के देख लीजिएगा बियरिंग कैसा है। बियरिंग ठीक है। इतना साफ सुथरा करके काम कीजिएगा उतना अच्छा है। इसका भी बियरिंग अच्छा है। इसके बाद एक काम है इसका बूस्ट वगैरह। देखिए इस पे ये वाला बूस्ट भी लगता है, ये बूस्ट लगता है। और एक तो इधर आइटन का जो ऐसा वाला बूस्ट है, ये घट का भी, ये दोनों किस्म का बूस्ट रहता है। आप जो भी ये निकले उस पर लगा दीजिएगा, हम लगा दे रहे हैं ये वाला ही। उसके बाद इस पे उसके बाद बॉडी में ग्रीसिंग करना। हर टाइम ग्रीसिंग करने के टाइम जिधर डंपर घुसता है उधर से ग्रीस कीजिएगा। ठीक है, ग्रीस बढ़िया से भी अंदर बियर में लगेगा। जो भी ग्रीस बॉडी में लगेगा वो अच्छा है, क्योंकि डंपर के पोजीशन में ग्रीस देना पड़ता है चारों तरफ, तो उधर से ग्रीस थोड़ा बेकअप हो जाएगा। ग्रीसिंग कर दिए, अभी काम है इसका रेक पिनियन घुसाना। पहले इसका रेक चेक कर लेंगे, क्योंकि ऐसा रेक एक, एक होंडा ऐसा रेक भरना फुटी का भी दाता ऐसा रहता है, इसलिए पिनियन ऐसे करके दाता पकड़ के चेक कर लीजिएगा। ये झटका नहीं मार रहा है तो इसका देखिए। ये घुसाने के बाद दोनों घुसा ले, उसके बाद दिखा रहे इसका भी चेक कर ले जाए। ठीक है, ग्रीसिंग करके घुसाए। अभी रेक को मेन काम है, रेक को बूस के साथ निकालना। ये नहीं जो बूस खराब हो जाए, बढ़िया से ऐसे जुगान लेके ऐसे चापिएगा। चापने के बाद हल्का ठोक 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 के निकलिएगा। देखिए इसका ब्रेक निकल गया है, बूस बैठा हुआ है। फिर दूसरे वाला का भी ऐसे करके कर लेंगे। पहले ऐसे करके घाट में बिठाना है। घाट में बिठाने के बाद बूस का तरह का जुगान बना लीजिएगा। इससे बिठा के पकड़ लीजिएगा, पकड़ के हल्का दाबिएगा। दाबने के बाद हल्का हल्का ठोकिएगा। जोर से नहीं ठोकिएगा, क्योंकि बूस बढ़िया से बैठेगा नहीं। जोर से ठोकने में पूरा एकदम बूस टूट के निकल देगा। घुसा दिए, अभी काम है इसका पिनियन घुसाना। पिनियन घुसाने के लिए ऐसे तापा पड़ी ऐसे एकदम लेवल कर लीजिएगा। इसके बाद पिनियन में ग्रीस लगा के ठोक दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, और वीडियो देख के कुछ नॉलेज पाए तो कमेंट करके यस लिखिएगा। ठीक है, पिनियन ठोक दिया। उसके बाद इसका नाट लगाना है। होंडा मॉडल का ऐसा मॉडल वाला नाट कोई भी लग जाएगा। आप i10 i20 कोई भी गाड़ी का लगा पाइएगा।
बाद डंपर लगाना। देखिए दोनों डंपर एक ही है, एक्शन में दिया है देखिएगा एल्युमिनियम वाला, और i1020 में 1020 भन्ना फुटी में देखिएगा लोहा वाला आता है। भन्ना फुटी में कोई कोई में लोहा भी आता है, कोई एल्युमिनियम वाला आता है। लोहा वाला लगाइएगा, कोई तकलीफ नहीं होगा। मेरे पास अवेलेबल ओरिजिनल वाला एल्युमिनियम वाला है, एल्युमिनियम वाला लगा दे रहा है। अब इसका स्प्रिंग लगाना, स्प्रिंग होंडा का ये मॉडल में सबका स्प्रिंग एक ही है, इसमें का उस पर आप लगा सकते नहीं स्प्रिंग खराब होने के लिए। देखिएगा इसका छोटा स्प्रिंग है, उसका वाला वो वाला लगाना है। ये नहीं जब मोटका स्प्रिंग वाला का मत लगाइएगा। अब इसका जुगान से इसको टाइट करना है और इसका एडजस्टिंग चेक करना है, एडजस्टिंग कितना हो रहा है। और देखिए माल कैसा उतर रहा है। टाइट कर लिए, थोड़ा सा छोड़ दिए एडजस्टिंग चेक के लिए। देखिए पूरा परफेक्ट चल रहा है, ये नहीं एक ज्यादा टाइट एक ज्यादा ढीला, ऐसा नहीं चल रहा है। उसके बाद इसका एडजस्टिंग चेक कर ले रहे हैं कि एडजस्टिंग ज्यादा हुआ है। ठीक है, एक बार इसको बढ़िया से एक बार हाथुड़ी से मार के टाइट कर देंगे। अभी ये भी फास्ट क्वालिटी माल उतरा है, क्योंकि रेट पे नहीं आता, सब अच्छा था। इसको भी 6 महीने का गारंटी देख पाएंगे। एक दूसरा वाला भी चेक करेंगे कैसा है। ठीक है, ये भी फास्ट क्वालिटी माल उतरा है। उसको टाइट कर देगा, टाइट करने के लिए जुबान से पकड़ लीजिएगा, एडजस्टिंग ज़्यादा होगा मत हो जाए। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और मेरा चैनल में नया रहिएगा सब्सक्राइब करके फॉलो करके साथ में रहिएगा। नमस्कार।